अरे वाह, कितनी सुंदर मोती है। अरे मेरा तो पेट दर्द कर रहा है, इसे यही रख देती हूँ और घर जाकर दवा खाकर आती हूँ। अरे ये क्या रखा है? ये तो जेली लग रही है। चलो इसे खाकर देखते हैं। अरे ये तो बहुत गंदा है। अंकल जी ये देखो, इसका स्वाद बहुत गंदा है। रुको मैं खाकर देखता हूँ। अरे ये तो बहुत गंदा है। इसे रखकर आप मुझे कुछ खाने के लिए दो। ये मोती कहाँ से ले गई थी? इसे कौन दिया था तुम्हें? अरे इसे तो आपने ही दिया था। ये मैंने नहीं दिया था, झूठ क्यों बोल रही हो तुम? अरे इसे तो आपने ही दिया था। अंकल जी मैं झूठ नहीं बोल रही हूँ। ठीक है, ये लो तुम मैंगो जूस ले जाओ। अरे लाओ दे दो। थैंक यू अंकल जी। हाँ ये लो ले जाओ। और अब मेरी दुकान पर मत आना, कभी पागल लड़की रोज मुझे लुटने